को लेकर दिल्ली पुलिस ने सख्त नियम बनाए हैं, जिसके तहत अब लाउडस्पीकर और पब्लिक एड्रेस सिस्टम के इस्तेमाल से पहले लिखित अनुमति लेनी जरूरी होगी। साथ ही लाउडस्पीकर मुहैया कराने वाले दुकानदारों और नगर निकायों की जिम्मेदारी बढ़ा दी गई है और रात के समय लाउडस्पीकर के इस्तेमाल पर भी सख्ती बढ़ा दी गई है। इन नियमों के तहत अगर बिना इजाजत लाउडस्पीकर या पब्लिक एड्रेस सिस्टम का इस्तेमाल किया गया तो सख्त एक्शन लिया जाएगा। और इसी के साथ न्यूज लाइव में